Realme 8 5G में टच करने पे वाइब्रेट कर रहा है, उसको मैंने ऑफ़ करने का ट्रिक बताऊंगा। आपको जाना है उसके सबसे पहले सेटिंग में जाने के बाद जाना है साउंड एंड वाइब्रेशन में। साउंड एंड वाइब्रेशन में क्लिक करने के बाद स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको जाना है मोर साउंड एंड हैप्टिक्स। मोर साउंड एंड हैप्टिक्स में क्लिक करना है। उसके बाद ये देखिए, ये सबसे नीचे है वाइब्रेट ऑन टच, ये देखो ऑन है, इसको ऑफ कर दो। अब देखो बैक करो, नहीं हो रहा प्रॉब्लम। ओके, सॉल्व हो गया।